हेलो गाइस, तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस मैं आपको आज को बताने वाला हूँ कि मतलब एक लोन को फ्रॉम खेलने से आपका लेवल कैसे बढ़ेगा। तो गाइस बिना स्किप किए आप मेरा मतलब ये देख के तो मैं मैच स्टार्ट कर रहा हूँ। तो गाइस जब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दिए और कमेंट में आपका नाम ज़रूर भेजिएगा। और गाइस आप सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देख के चले जाते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना गाइस। तो हमारा वीडियो चालू हो रहा है लॉन्ग कॉफ। तो जब तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस। तो हम ले लेते हैं डबल कट्टा और डेजर्ट, ठीक है। तो गाइस सामने बंदा कौन सा है देखते हैं। तो गाइस हम आज अगर हम आपका एक लेवल नहीं बढ़ाना तो नाम ले लेना कन्हैया लाल बेकार सा मतलब चैनल है। चैनल में मतलब आप कुछ भी भेज सकते हो। अगर एक लोन को खेलने से मेरा लेवल नहीं बढ़ा तो गाइस मैं झूठ बोलता हूँ तो मेरी माँ की कसम। तो गाइस जब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब कर ही दीजिए गाइस, जब तक मैं इस बंदे को फोड़ता हूँ। तो गाइस कितना नाइस मतलब कि आप देखोगे तो बोलोगे यार क्या यार मतलब फेंक बनाया। नहीं फेंक तो बिल्कुल नहीं, एकदम स्किप बिना स्किप के मैंने वीडियो मतलब बनाया। तो गाइस आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हम बंदे को एक राउंड हरा चुके हैं। तो गाइस आप जितने भी देख रहे हो सब्सक्राइब कर देना, लाइक सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबा देना, जो मैं जो भी वीडियो ना करूँ जो आपको नोटिफिकेशन आए। तो गाइस प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो आप। मैं इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ और आप जो खाली एक बार मैं क्लिक करने से ही आप मतलब कि यार क्या बोलूँ आपको। मैं इतने मतलब कि कठिन वीडियो बनाता हूँ जिसमें आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करते। तो कर दो यार प्लीज़ यार, मेरी भी दिक्कत है समझो यार। तो गाइस उसने फाइनली दो मतलब ड्रैगन ले लिए। तो गाइस बंदा हो रहा। तो गाइस बंदा थोड़ा मतलब नोबड़ा है एडलर सा। तो गाइस मैं एक राउंड इसी को दूंगा, मैं इसी को एक राउंड दूंगा। अभी तो नहीं देने वाला इसको एक राउंड पर, चलो देखे देखते हैं। नहीं देंगे तो चलो यार क्या करें, चलो दे देते हैं। नहीं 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 देंगे, इसको राउंड देने का मतलब ही नहीं है। तो गाइस अगली बार इसको पक्का एक राउंड देंगे, हम इसको मारेंगे नहीं, हम इसको घूरेंगे, है ना। तो गाइस अब की बार इसको मतलब डैमेज देंगे पर मतलब कम ही देंगे। तो गाइस यार प्लीज़ यार अगर मैंने उसको मतलब नहीं मारा ना तो मेरे को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ही करना है। और आपको फ्रेंड को बोलो, मतलब आपका फ्रेंड भी देख के चलेगा मेरा मतलब। आज ही मैंने कितने लेवल पास किए आप सोच भी नहीं सकोगे। मैंने आज 6 लेवल पास किए और आज 54 लेवल तो मेरे हैं अभी। तो गाइस मेरा 49 लेवल थे तो मैंने 6 बजे मतलब खेली तो 54 लेवल हो गए मेरे। तो गाइस ये मतलब कि 55वां लेवल है। तो गाइस देखना मैंने सोचा कि मेरे लेवल तो ऐसे ही बैठ ही रहे। तो मैंने सोचा कि मतलब मेरे दोस्तों को भी करा देते हैं कि यूट्यूब पे डाल दूंगा तो मेरे कुछ फ्रेंड देखेंगे तो बोलेंगे यार सच में लेवल बढ़ा। तो आप भी लेवल बढ़ाकर अपने दोस्त को जला सकते हैं। आपका दोस्त भी जलने लगेगा कि इसके इतने लेवल क्यों हो गए। तो ठीक है गाइस देखने लगा वीडियो। तो गाइस हमारा वीडियो मतलब कि हो रहा है, जब तक मैं भी पानी पी लेता हूँ। पानी मतलब क्या है, एक बार इसको मारने दो फिर आपको तसल्ली मिलेगी कि। और इसकी बिल्कुल भी मत करना ब्रदर, अगर आप स्किप करोगे तो ये वीडियो पूरा अच्छा देख भी नहीं पाओगे। तो गाइस देखना है यार। तो गाइस मैं भी मतलब फास्ट रमता हूँ और मेरी यूआईडी भी बताऊँगा। जो भी मतलब मेरे से कस्टम करना चाहता है वो यूआईडी देख ले मेरी। तो गाइस बंदे को मैंने एकदम से फंसा दिया है। तो इसका इस तरफ भी गाइस मतलब ना। तो गाइस आपको कुछ नहीं करना है यार, एक वीडियो बिना स्किप के देखना है आपको। गाइस बिना स्किप के देखो। और गाइस हमारे हो गई है फाइनली बुइया हो गई है हमारी। तो गाइस बुइया के जश्न में हम आपको बताएंगे कि लेवल पास मैं वीडियो हाथ भी नहीं लगाऊंगा यार। आप सोचोगे कि करें यार ये कर दिया, मैं मतलब बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाऊंगा वीडियो को। और देखते रहना मतलब कि एकदम सा कट्टा नहीं होगा तो एकदम हम हमारे 55 लेवल हो जाएंगे। तो गाइस गाइस देख लो, मैंने बोला था ना 55 लेवल हो जाएंगे। तो गाइस देख लो
मैं झूठ बोलता हूँ तो देख लो गाइस, मैंने बोला था आपको भी अगर बनाना है। ओ भाई बहुत अच्छी कैसी, देखते हैं कैसी है गाइस, बहुत अच्छी है। तो मैंने बोला था, अब आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप भी एक लोन, मैं अगली वीडियो में मैंने एक ऐप्स डाल रखा है, उससे मतलब ऑन करना पड़ेगा उसको। और मेरी अगली वीडियो है वो देखना, ऑन करके फिर आप एक लोन को खेल के मतलब ये कर सकते हैं। तो मेरे फाइनली 55 लेवल। तो गाइस कुछ नहीं करना आपको, एक मतलब मैंने पहले वीडियो डाला था उसमें लिंक दिया है मेरे को इस